Hello, hi everyone, how are you? I hope you all are doing well. Welcome you all on the Unacademy Studios Placebo, Joki, one stop solution hai for all of you guys for NEET and AIIMS preparation. Yahan par hamari sari team aap logo ke liye daily live videos lati hai so that aap apni performance ko aur acha kar sake aur excel kar sake aur apne dreams ko 600 plus ki taraf aur aap achieve kar sake. Okay, so what we are going to have in today's class that we are going to discuss peroxide effect. Peroxide effect अपन आज पढ़ने वाले हैं, peroxide effect के बारे में discuss करने वाले हैं. मैंने last class में Markovnik of additions बताया था, Markovnik of rules क्या बताया था, उसका just opposite peroxide effect, Kharasch effect या anti Markovnik of rule आज discuss करने वाले हैं अपन सब. ठीक है, चलिए. So these are some credentials about me that will going to help you surely. These will surely going to help you all means and follow me. You can follow me on this Unacademy platform. And this is a crash course, which is a golden opportunity for all of you guys out there. Please come and join this. This is having everyone, every good faculty, good resource, good test series. Everything is there in this complete crash course. This is a golden package for you all. What you need to do, what you need to have, you can come on our Unacademy Plus platform. That is, you can have our quizzes and tests, doubt clearing sessions, live classes with personalized learning experience. Doubt clearing sessions means you have one-to-one interaction with all of your choose, jisko aapne faculty choose kar rakha hai, unke saath aap apne se discuss kar sakte hain. Live classes attend कर सकते हैं, live classes में doubts पूछ सकते हैं, plus you have can watch the videos n number of time आप वही video बार बार देख सकते हैं. चलिए, and this is the important thing for all of you guys because you have to score good marks in test, so we will bring you the best series in India, that is weekly mock test, grand mock test. ठीक है, everything will be provided to you on this platform. What you need to do, you just come and install our Unacademy learning app. इसको इंस्टॉल करने पे गो टू गेट सब्सक्रिप्शन फॉर 6 मंथ, दैट विल बी 4000 पर मंथ. इट विल कॉस्ट यू 24000 एंड यूज द कोड एचजे लाइव, दैट विल बी गिविंग टू यू द डिस्काउंट. 10% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा एचजे लाइव कोड यूज करते ही, एंड यू विल हैव द कॉस्ट ऑफ 21600. ओके, दिस इज 12 मंथ्स प्लान को आप 30000 यहां पे आप ले सकते हैं 2500 का, and this will cost you 30000. And this is HLI, you can use the code, that is 10% discount you can have. Okay, this will be going to have your yes. Chaliye, okay, this is for 24 months plan, that will cost you 2000 per month, and 48000 you will have for this. And itna aapko dena nahi hai, aap 10% discount you will get, and by having the 10% discount you will use the code my HJ live, me teaching there live to you all, and you will get 43200. Okay, this fee will reduce. So now put a smile on your face, let us begin the sessions everyone. Peroxide effect aur Kharasch effect ke bare mein apan ko padhna hai, so dekhte hain apne ka kaun kaun join kar chuka hai abhi. Hello Satish, हेलो विजया, गुड आफ्टरनून. हेलो माय, गुड आफ्टरनून. ओके, सो आप लोग आज ज्वाइन कर चुके हैं ये सेशन फॉर द एक्साइटिंग वन, दैट इज पेरोक्साइड इफेक्ट, Kharasch इफेक्ट. इट इज इम्पॉर्टेंट आल्सो फॉर ऑल ऑफ यू गाइस, दैट मींस आपको ये क्लैरिटी हो कि अनसिमेट्रिकल अल्कीन्स पे हाइड्रोजन हैलाइड का एडिशन कैसे हो सकता है. दो तरीके होते हैं, एक तो मार्कोनिक ऑफ एडिशन के, जिन्होंने अपनी मेरी क्लास लास्ट अटेंड नहीं करी, गो एंड वॉच दैट वीडियो सो यू कैन रिलेट इजीली विद दिस. ओके, हाय कृतिका. सो पेरोक्साइड इफेक्ट और Kharasch इफेक्ट के बारे में अगर अपन पढ़े और ज्यादा अगर अपन बात करें, सो इट इज अ टाइप ऑफ पेरोक्साइड इफेक्ट और Kharasch इफेक्ट को अपन बोल सकते हैं अपन एंटी मार्कोनिक ऑफ एडिशन भी बोल सकते हैं. ठीक है, सो बेसिकली अपन यहाँ पे बात कैसी कर रहे हैं, वी आर एडिंग एच बी आर ऑन वॉट, अनसैचुरेटेड अनसिमेट्रिकल अल्कीन. एच बी आर का एडिशन कर रहे हैं अपन अनसिमेट्रिकल कंपाउंड, अनसिमेट्रिकल अल्कीन.
अनसिमेट्रिकल का मतलब आपको पता हो जाना चाहिए, लाइक दिस, दिस इज द अनसिमेट्रिकल वन, ये देखिए ये क्या है कि अनसिमेट्रिकल, यस दिस इज ऑल्सो द अनसिमेट्रिकल वन, मीन्स यू हैव नो सिमेट्री इन द मॉलिक्यूल अराउंड द डबल बॉन्ड. ओके, इफ यू हैव समथिंग लाइक दिस, यस दिस इज अ सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर, ये सिमेट्री है, ठीक है, दिस इज द मीनिंग. तो यहां पर आपका एच एक्स का एडिशन करा रहे हैं, एडिशन मतलब यू हैव टू ब्रेक दैट पाई बॉन्ड, और पाई बॉन्ड की जगह पाई बॉन्ड ब्रेक होगा तो दोनों कार्बन की एक एक वैलेंसी खाली होने वाली है. दोनों कार्बन की एक एक वैलेंसी क्या होने वाली है बच्चों, खाली होने वाली है. तो दोनों कार्बन की अगर एक एक वैलेंसी आपकी खाली होने वाली है तो वहां पे एक जगह एच आ जाएगा और एक जगह एक्स आ जाएगा. ओके, सो दिस इज हाउ यू नीड टू स्टडी. हाय सुप्रिया, हाय. सो दिस इज हाउ दिस थिंग्स विल कैरी ऑन टेक्स प्लेस. नेक्स्ट इज इन नॉर्मल मार्कोनिक ऑफ एडिशन द मैकेनिज्म इज आयनिक. जो मार्कोनिक ऑफ एडिशन था वहां पे आयनिक मैकेनिज्म फॉलो हुआ था. And in this, that is peroxide addition of HBr, you have free radical mechanism. यहाँ पे कौन सा mechanism होगा बच्चों? Free radical mechanism होगा. Peroxide effect is not observed in the case of in में कभी नहीं होगा. Peroxide effect कभी हमेशा किसके साथ होगा? HBr के साथ. ऐसा क्यों क्यों होता है? This reason everything I am going to tell you now. Okay? देखिए. तो ये यहाँ पे अपने पास एक अल्कीन है, दैट इज अनसिमेट्रिकल इन नेचर. दिस अल्कीन इज व्हाट? अनसिमेट्रिकल इन नेचर, करेक्ट. दिस अल्कीन इज व्हाट? अनसिमेट्रिकल. नाउ इन दिस अल्कीन क्या हो रहा है आपका? ये पाई बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, ये पाई बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, सभी को दिख रहा है. ये पाई बॉन्ड ब्रेक होने से ये तो कर रहा है मार्कोनिक ऑफ एडिशन रूल फॉलो. मार्कोनिक ऑफ एडिशन रूल क्या कहता है? जो जिस डबल बॉन्ड कार्बन पे जहां पे हाइड्रोजन ज्यादा है तो वहां पे ही हाइड्रोजन जाएगा. मतलब फॉर इन दिस टू केसेस, यहाँ पे सी एच टू है, ये सी एच है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे एक हाइड्रोजन है. तो यहाँ से जो एच जाएगा वो एच किधर जाने वाला है? इस वाले हाइड्रोजन पे, इस वाले कार्बन के पास, और बी आर बगल वाले के पास. सो एंड इट इज फॉलोइंग योर विच कार्बोकेटाइन इज द इंटरमीडिएट विच इज जनरेटेड इन दिस रिएक्शन. कार्बोकेटाइन जनरेट होता है तो आपको पता है कार्बोकेटाइन अगर जनरेट हुआ तो यहाँ पे क्या भी हो जाता है? यहाँ पे क्या हो जाता है? रीअरेंजमेंट भी हो जाता है स्टूडेंट्स. ओके, रीअरेंजमेंट भी पॉसिबल होता है. इसके अलावा अगर आप यहाँ पे देखेंगे नेक्स्ट रिएक्शन में, यहाँ पे ये अपन ने क्या यूज कर रखा है? यहाँ पे अपन ने यूज कर रखा है ऑफ द यूज ऑफ परोक्साइड्स. परोक्साइड की प्रेजेंस में अगर आप ये रिएक्शन कराएंगे HBr की, सो यू विल हैव डिफरेंट प्रोडक्ट एज अ मेजर. ठीक है, यहाँ पे CH3CH2 जो यहाँ का डबल बॉन्ड ब्रेक हुआ, इसके जस्ट अपोजिट एंटी प्रोडक्ट यहाँ पे मिल जाता है. दैट वन विल बी मेजर हियर. दिस इज मेजर प्रोडक्ट इन एंटी इफ यू आर यूजिंग HBr विद परोक्साइड. और अगर HBr इज सिंपली, देन यू आर हैविंग दिस मार्कोनिक ऑफ एडिशन. अब क्यों हुआ ऐसा? फर्स्ट का रीजन मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ क्यों ये बनता है. बिकॉज ऑफ लास्ट क्लास में पूरा मैंने मार्कोनिक ऑफ एडिशन पे ही पढ़ाया था आप लोगों को. पर अब देखिए ये बहुत अच्छा मैकेनिज्म है, ये कैसे होता है, क्यों होता है, देखते हैं. चलिए, सो दिस हाउ मैकेनिज्म विल प्रोपोगेट. दिस इज फर्स्टली थिंग इज एंटी मार्कोनिक ऑफ, दैट इज ये फॉलो करता है फ्री रेडिकल मैकेनिज्म. कौन सा मैकेनिज्म? फ्री रेडिकल मैकेनिज्म. इट मींस व्हाट इट इज? इट इज एंटी मार्कोनिक ऑफ, एंटी मार्कोनिक ऑफ एडिशन यहाँ पे ये करेगा. फ्री मैकेनिज्म, फ्री रेडिकल के साथ एंटी मार्कोनिक ऑफ एडिशन करने वाला है. ठीक है, तो बेसिकली यहाँ पर आपका जो कंपाउंड था भाई, अपने पास ये थी रिएक्शन CH3CH डबल बॉन्ड CH2, और यहाँ पे आप कर रहे हैं HBr के साथ. क्या ले लिया है यहाँ पे आपने? परोक्साइड भी ले लिया है स्टूडेंट्स सब ने, आपने यहाँ पे ले लिया है परोक्साइड H2O2. सो इससे आपको ये प्रोडक्ट एज अ मेजर मिल रहा है, CH3CH2CH2Br, आपको ये प्रोडक्ट मेजर मिल रहा है. ठीक है, अब ये प्रोडक्ट मेजर मिलने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? इसकी रिएक्शंस का मैकेनिज्म आपको समझ में आना चाहिए. ठीक है, सो लेट अस सी द फर्स्ट स्टेप ऑफ द रिएक्शन. फर्स्ट स्टेप ऑफ दिस, बिकॉज दीज ऑल फॉलो व्हाट? फ्री रेडिकल. तो फ्री रेडिकल अगर बनेगा तो क्या यहाँ रीअरेंजमेंट पॉसिबल है? तो यहाँ नो रीअरेंजमेंट इज पॉसिबल, क्योंकि इंटरमीडिएट क्या बन रहा है बच्चों? नो रीअरेंजमेंट इज पॉसिबल. ठीक है, नो रीअरेंजमेंट इज पॉसिबल बिकॉज इंटरमीडिएट जो यहाँ पे बन रहा है एवरीवन, इंटरमीडिएट इज नॉट कार्बोकेटाइन, इंटरमीडिएट इज व्हाट? फ्री रेडिकल्स. आप एक एक स्टेप ध्यान से देखिएगा, ध्यान से समझिएगा, क्योंकि इसके बाद अपने को एक एक क्वेश्चन करने वाले हैं अपन इन सब चीजों पे, है ना, जो अपन यहाँ पे पढ़ रहे हैं इन सब पे क्वेश्चन आने वाले हैं. सो लेट अस बिगिन.
कि भाई यहाँ पे कैसे हुआ, मैकेनिज्म कैसे बना, एवरीथिंग. सो लेट अस डू. सो यहाँ पे जो पहला स्टेप होता है जब भी इस रिएक्शन का, जो फर्स्ट स्टेप होता है स्टूडेंट्स, दैट इज CH3CH डबल बॉन्ड CH2CH2, इस रिएक्शन का, दैट इज नोन एज योर चेन इनिशिएशन स्टेप. फर्स्ट स्टेप इज नोन एज योर चेन इनिशिएशन स्टेप. ठीक है, करेक्ट. फर्स्ट स्टेप होता है चेन इनिशिएशन. अब चेन इनिशिएशन का मतलब कैसे, आप क्या समझ सकते हैं चेन इनिशिएशन के थ्रू? मतलब चेन इनिशिएट, आपको जो रिएक्शन इनिशिएट करता है वो करता है H2O2. कौन इनिशिएटर है इस रिएक्शन का? दिस इज द इनिशिएटर ऑफ द रिएक्शन. जो परोक्साइड आपने ले रखा है स्मॉल अमाउंट में, दिस इज द इनिशिएटर ऑफ द रिएक्शन. मतलब कि यहाँ पे जैसे HOOH यहाँ पे ये प्रेजेंट है, तो यहाँ पर ड्यू टू फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के थ्रू यहाँ पर ये बॉन्ड का हिट्रोलाइटिक क्लीवेज होगा. अगर मैंने लिखा फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, फ्री रेडिकल बनते ही किससे हैं? हिट्रो या होमो, सॉरी होमोलाइटिक क्लीवेज से ये फॉर्म होंगे. करेक्ट, होमोलाइटिक मतलब नो चार्जेस विल बी फॉर्म. हाय अमान, हाय अमिता, हेलो. तो क्या होने वाले हैं? होमोलाइटिक कौन सा? होमोलाइटिक क्लीवेज होने वाले हैं. होमोलाइटिक क्लीवेज मतलब यू हैव व्हाट, मतलब नो चार्जेस डेवलप, नो चार्जेस, कोई चार्ज डेवलप नहीं होता होमोलाइटिक में. इक्वली बॉन्ड पेयर अलग अलग बढ़ जाते, मतलब यू आर गोइंग टू गेट हियर टू मोल्स ऑफ HO डॉट. तो दिस इज द इनिशिएटर ऑफ द रिएक्शन. दिस इज व्हाट, इनिशिएटर ऑफ द रिएक्शन. अब ये OH डॉट जो यहाँ पे बना है, इट इज गोइंग टू कंबाइन विद HBr. अब यहाँ पर बच्चों दो स्टेप पॉसिबल हो सकती है, ध्यान से देखिएगा. ठीक है, अगेन यू आर हैविंग फ्री रेडिकल मैकेनिज्म. अगेन अगर फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होगा तो यहाँ पे दो केसेस पॉसिबल है कि भाई ये OH डॉट जाके या तो H से भिड़ के Br डॉट निकाल दे, या OH डॉट जाके H से मिले और Br डॉट अलग कर दे. मतलब कैसे, या तो H डॉट इसके पास आ जाए या Br डॉट इसके पास आ जाए. अगर H डॉट इसके साथ कंबाइन होगा तो ध्यान से सुनिए, ध्यान से देखिए, H2O प्लस Br डॉट बनने वाला है. और अगर HOBr, दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है, HOBr प्लस H डॉट बनने की. अगर ये दोनों इक्वली ब्रेक हुए, ये भी दोनों इक्वली फ्री रेडिकल के थ्रू ब्रेक हुए. ठीक है, करेक्ट करेक्ट. ठीक है, सो ये OH डॉट यहाँ पे बना, ये OH डॉट यहाँ से ये फॉर्म हुआ. अब यहाँ पर क्या होगा, देखिए यहाँ पे जो ये रिएक्शन बनी है, जो ये रिएक्शन फॉर्म हुई है, यहाँ पे ये तो पॉसिबल है ही नहीं. जो आप पे H पे एक इलेक्ट्रॉन था, ये तो हाईली अनस्टेबल है. एच डॉट रेडिकल इज नॉट फॉर्म, इट इज हाईली अनस्टेबल. ये तो फॉर्म हो ही नहीं सकता, ये तो हाईली अनस्टेबल स्टेप है. तो यहाँ पे क्या बनता है, पहली स्टेप में Br डॉट ही बनेगा. ओके, दिस इज ओनली फिजिबल. फ्री रेडिकल Br रख सकता है पर H तो नहीं रख सकता. H पे डॉट पॉसिबल नहीं है, H पे फ्री रेडिकल पॉसिबल नहीं है. दैट विल मेक दैट स्टेप मोर एंड मोर व्हाट, अनस्टेबल वन, ज्यादा अनस्टेबल स्टेप हो जाएगी स्टूडेंट्स. तो सबसे पहले अपन ने क्या देखा, चेन इनिशिएट कौन करेगा, H2O2 के प्रेजेंस में रिएक्शन होगी, फ्री रेडिकल आएगा. फर्स्ट स्टेप को बोला जाता है चेन इनिशिएशन स्टेप, दैट इज टू HO डॉट बना. HO डॉट में यहाँ पर HBr, OH डॉट यहाँ पे HBr के साथ कंबाइन होगा. तो दो पॉसिबिलिटीज है, या तो OH के साथ चल जाए या BrOH के साथ चल जाए. तो दोनों केस यहाँ पे लिख रखे हैं. बट पॉसिबल कौन सा है, Br डॉट, Br रेडिकल का फॉर्मेशन, H रेडिकल का फॉर्मेशन पॉसिबल नहीं है. करेक्ट, चलिए. सो नाउ सेकेंड स्टेप इज नोन एज योर व्हाट, सेकेंड स्टेप इज नोन एज योर चेन प्रोपोगेशन स्टेप. सेकेंड स्टेप को बोला जाता है इसी में चेन प्रोपोगेशन स्टेप. फ्री रेडिकल रिएक्शन तीन स्टेप्स में होगी, चेन इनिशिएशन, चेन प्रोपोगेशन एंड देन चेन टर्मिनेशन, चेन प्रोपोगेशन. अब चेन प्रोपोगेशन में अपन ने क्या जनरेट कर दिया था, Br डॉट, और अपने पास है अनसिमेट्रिकल अल्किन CH3CH डबल बॉन्ड CH2. तो अगेन यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज है आप लोगों के पास कि भाई वापस से अगर Br डॉट फॉर्म होना है, मतलब Br डॉट कहीं ना कहीं आपका बॉन्ड ब्रेक करने वाला है, भाई ये बॉन्ड इस तरीके से ब्रेक होने वाले हैं. तो ये जो Br डॉट यहाँ पे आया है, यहाँ पे ये जो प्रेजेंट है, तो Br डॉट या तो ये बनना दे CH3CH Br और यहाँ पे बन जाए CH2 डॉट. करेक्ट, जो Br डॉट है इसका डॉट कंबाइन हो जाएगा ये वाले कार्बन का. या फिर दूसरा पॉसिबिलिटी है आपके पास CH3CH2CH2 यहाँ पे CH आ जाएगा.
तो यहाँ पे ये सी एच सी एच थ्री सी एच टू सी एच टू बी आर, और यहाँ पे क्या आ जाएगा डॉट, ये यहाँ पे एक और डॉट यहाँ पे, एक डॉट यहाँ पे, तो ये तो क्या बन गया आपका, ये वही बन गया है आपका फ्री रेडिकल, ठीक है, दोनों में फ्री रेडिकल। पर इस फ्री रेडिकल को देखोगे तो आपके इस फ्री रेडिकल पे अल्फा एच वन है, और अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे अल्फा एच है आपके पांच, ठीक है। तो कौन सा ज्यादा स्टेबल है स्टेप, ए वाला या बी वाला, तो ए वाला ज्यादा स्टेबल नहीं है, ए वाला नहीं होगा, बी वाले से ही होने वाली है, बिकॉज यहाँ पे ज्यादा स्टेबल क्या बना है, फ्री रेडिकल बना है स्टूडेंट्स, क्या बना है, फ्री रेडिकल ज्यादा स्टेबल यहाँ पे बना है, ठीक है, आई बात समझ में। तो ये ज्यादा स्टेबल बना, एंड द लास्ट स्टेप इज योर नोन एज योर चेन टर्मिनेशन स्टेप, चेन टर्मिनेशन स्टेप मतलब जितने भी फ्री रेडिकल जितने भी जनरेट हुए हैं दे ऑल कंबाइंड, ये ज्यादा स्टेप इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, इट जस्ट लीड्स टू आवर प्रोडक्ट फाइनली दैट इज सी एच टी सी एच डॉट और सी एच टू बी आर, और फिर से यहाँ पर आपका एच बी आर का मॉलिक्यूल आएगा, एच बी आर में से एच डॉट बन नहीं सकता तो बी आर डॉट अलग हो जाएगा, तो एच डॉट किस पे चल जाएगा, इसके पास, तो यहाँ पे सी एच थ्री सी एच टू सी एच टू बी आर फॉर्म हो गया, प्लस बी आर डॉट यहाँ से फिर से जनरेट हो गया जो कि रिएक्शन में वापस से यूज हो सकता है स्टूडेंट्स। सो दिस इज हाउ एंटी मार्कोनिक ऑफ एडिशन और परोक्साइड एडिशन परोक्साइड रूल्स आर गोइंग टू कैरी आउट, किस हिसाब से ये होते हैं सारे के सारे, आई बात समझ में। हाय संदीप, हाय। सो दिस इज हाउ दिस रिएक्शन आर कैरिड आउट, चेन इनिशिएशन देन चेन प्रोपोगेशन चेन टर्मिनेशन। सेकेंड इंपॉर्टेंट थिंग इज बच्चों, सेकेंड इंपॉर्टेंट सबसे इंपॉर्टेंट थिंग्स देखिए, अब इस रिएक्शन के लिए आपको क्या क्या चीजें आनी चाहिए और क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं इस रिएक्शन से रिलेटेड, सुनिए। पहली चीज ये कि आपका H2O2 क्या काम कर रहा है, इनिशिएट कर रहा है रिएक्शन को, बस इससे H2O2 की वजह से अपना कौन सा रेडिकल जनरेट हो रहा है चेन इनिशिएशन शेप में, Br डॉट, जो कि फर्दर आके चेन प्रोपोगेशन शेप में आपके अल्कीन के साथ रिएक्ट कर रहा है, एंड फर्दर ऑन चेन टर्मिनेशन में वापस से। तो आपको H2O2 ज्यादा लेने की जरूरत नहीं है, क्यों भाई, H2O2 का काम क्या था, Br डॉट जनरेट करना, तो Br डॉट अब ऑटोमेटिकली जनरेट होता जाएगा चेन टर्मिनेशन में और आप उसको वापस से यूज कर सकते हैं, यस और नो, आई बात समझ में भाई, Br डॉट यहाँ जनरेट हो रहा है ना अब इस रिएक्शन में भी, तो Br डॉट जो यहाँ पे जनरेट हुआ इसको आप वापस से वहां पे यूज कर सकते हैं सेकेंड स्टेप में, जो कि यहाँ पे आपने यूज कर रखा है। सेकेंड कि ये रिएक्शन ओनली गिवन बाय ध्यान रख लीजिए, ओनली गिवन बाय एच बी आर इन प्रेजेंस ऑफ योर परोक्साइड, ओनली गिवन बाय वॉट, एच बी आर इन प्रेजेंस ऑफ परोक्साइड, और कोई भी स्टूडेंट्स ये रिएक्शन नहीं देगा, चाहे आप एच एफ को ले आओ, चाहे आप एच सी एल को ले आओ, चाहे आप एच आई को ले आओ, ये तीनों के तीनों ये रिएक्शन नहीं देते हैं, ठीक है, ये तीनों के तीनों ये रिएक्शंस नहीं देते हैं, बिकॉज फॉर टू प्रोसीड फॉर, ये स्टेप ध्यान रखनी है, टू प्रोसीड फॉर फ्री रेडिकल मैकेनिज्म, टू प्रोसीड मतलब अगर आपको आना है फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के थ्रू, अगर आपको सारी रिएक्शन करनी है, एवरी स्टेप ऑफ द रिएक्शन शुड बी एक्सोथर्मिक बच्चों, हर स्टेप कैसा होना चाहिए, एक्सोथर्मिक होना चाहिए, तभी रिएक्शन होती है सारी की सारी। तो एच एफ एच सी एल और एच आई के केस में क्या होता है, चेन प्रोपोगेशन या चेन टर्मिनेशन में से कोई ना कोई स्टेप क्या हो जाती है, एंडोथर्मिक हो जाती है, अगर एक भी स्टेप अगर एंडोथर्मिक हो गई तो रिएक्शन आगे नहीं बढ़ सकती, करेक्ट, एंडोथर्मिक होते ही वो रिएक्शंस आगे बढ़ नहीं सकती, तो ये केस है, ये चीजें एच बी आर के केस में ही सारी की सारी एक्सोथर्मिक होती है, अंडरस्टूड, अगर एक भी स्टेप हो गया एंडो तो मतलब फ्री रेडिकल मैकेनिज्म में हो जाएंगे पंगे, वो रिएक्शन आगे प्रोसीड नहीं हो पाएगी, क्लियर एवरीवन, दिस इज व्हाट यू नीड टू सी। एंड सेकंड थिंग यू हैव इन दिस रिएक्शन एंटी मार्कोनिक ऑफ प्रोडक्ट एज अ मेजर प्रोडक्ट, एंटी मार्कोनिक ऑफ ही मेजर बनने वाला है, दिस इज द रीजन व्हाई व्हाट इज हैपनिंग इन चेन प्रोपोगेशन स्टेप, यू हैव टू सी दैट क्लियरली, करेक्ट, यस। सो लेट अस डू सम एग्जांपल्स बेस्ड ऑन दिस, आप बताइए यहाँ पे कहाँ पे ऐड होने वाला है बी आर, ठीक है,
एच बी आर ले लिया मैंने इन प्रेजेंस ऑफ एच टू ओ टू, आप बताइए मुझे वन पे होगा या टू पे ऐड होगा, सब कमेंट करके बता दीजिए। सोचिए एक बार, अगर एच बी आर करा रहे हैं आप तो कौन सा मेजर प्रोडक्ट बनने वाला है? हेलो दीपिका, हेलो, कहां पे बी आर आएगा, वन पे या टू पे? यू हैव टू थिंक दिस। This is example A, this is example B. तो ऐसे करके आप कमेंट कर दीजिए A में वन पे या टू पे, B में किस पे। यस, इसमें तो वन ही पे आने वाला है, सो दिस विल बी द मेजर प्रोडक्ट। एंटी मार्कोनिक ऑक्सीडेशन है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म फॉलो होगा एंड परोक्साइड की प्रेजेंस में। बी में कहाँ पे आएगा, बी में सोचिए, बी में ये है फर्स्ट केस, ये तो एंटी मार्कोनिक ऑफ सी है एडिशन, सो मतलब कि यहाँ पे कहाँ आने वाला है, यहीं पे। नेक्स्ट वाले में क्या होगा, नेक्स्ट वाले में तो यहां पे क्या होगा, HBr with CCl4 के केस में यहां पे ये यहां पे ही आएगा Br। आई बात समझ में, डिस्टिंग्विश हुआ, करेक्ट हो गया ना A और B में सिंपली। अब फॉर एग्जांपल ज्यादा अच्छे से और समझने के लिए अपन और सारे के सारे एग्जांपल ले सकते हैं कि भाई CH3CH2CH डबल बॉन्ड Br कहाँ कहाँ और डिफरेंट डिफरेंट एल्कीन में आपको परेशान कर सकता है, कैसे कैसे केस पे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो आप ये सारे एक बार देख लीजिए क्वेश्चन कि अगर मैंने HCl लिया और H2O2 लिया, HCl लिया और H2O2 लिया, अगर मैंने लिया HBr और ले लिया यहाँ पे आपका CCl4, यहाँ पे ले लिया मैंने HI ओनली HI है और यहाँ ले लिया मैंने HI के साथ H2O2, तो अब बताइए आप कहां पे कहां कहां कैसे कैसे रिएक्शन होने वाला है। सो पहले केस में लिखा तो कंडीशन आपको कौन सी, एंटी मार्क, बट होगा मार्कोनिक ऑफ ही बच्चों, ठीक है, लिखा कुछ भी हो होगा मार्कोनिक ऑफ CCl वही आने वाला है, बिकॉज ओनली HBr दे रहा है, ओनली HBr होगा, ओनली HBr होगा, तभी आपका रिएक्शन होगा, किस केस का, एंटी मार्कोनिक वाला, ठीक है। इस वाले में देखोगे तो वापस से या तो वो वाली कंडीशन है तो CCCBr आ जाएगा, यहाँ पे क्या होगा, ओनली HI से रिएक्शन करा रहे हो, ओनली HI से कराओगे तो सब इसमें भी आई पे आएगा बीच में,
और इसमें एचआई के साथ एशू होता है तब भी आई यहीं पे आने वाला है, ठीक है, बिकॉज सारे केसेस में अगर आप यहाँ पे बस एक केस है जहां पे अलग बनेगा, एच बी आर ले लो आप एच टू ओ टू के साथ, तो एच बी आर अगर एच टू ओ टू के साथ अगर आपने ले लिया तब जाके यहाँ पर बच्चों होने वाला है सी सी सी, यहाँ पे जैसे ही लगाओगे तब यहाँ पे बी आर आएगा। सो ये चीज आपको क्रिस्टल क्लियर होनी चाहिए कि कहाँ पे कब आएगा। अब समझ आए, चाहे परोक्साइड हो, एच सी एल हो, चाहे एच आई हो, चाहे एच एफ हो, आपको बनाना है मार्कोनिक ऑफ सेडिशन या ओनली एच बी आर के साथ परोक्साइड ही आपका खराश इफेक्ट या परोक्साइड इफेक्ट शो करेगा। आई होप दिस थिंग इज क्लियर टू नाउ एवरीवन, है ना। सो इसी से मिलती जुलती रिएक्शन एक और मैं लेके आया हूं आपके लिए, देखिए फ्री रेडिकल सब्सटीट्यूशन ऑन अल्केन पे, अल्केन पे भी सिमिलरली इसी तरीके से होता है कि अल्केन पे हेलोजिनेशन के साथ, हेलोजिनेशन मतलब आप एक हाइड्रोजन रिप्लेस कर दो और उसकी जगह एक्स लगा दो। सो हेलोजिनेशन इज मेड पॉसिबल भाई फ्री रेडिकल मैकेनिज्म होने वाला है, साफ लिखा है फ्री रेडिकल मैकेनिज्म कहाँ होता है। पहली चीज तो फ्री रेडिकल नाम लिखते ही आपको ये दो कंडीशन आने आ जानी चाहिए दिमाग में, फ्री रेडिकल मतलब होमोलाइटिक, सेकेंड थिंग इट इज प्रेजेंट एट इन प्रेजेंट ऑफ लाइट और यूवी लाइट, इन प्रेजेंस ऑफ लाइट इट दिस रिएक्शन इज गोइंग टू कैरी इट आउट। सो रिएक्टिविटी ऑर्डर, कौन सबसे जल्दी रिएक्ट कर लेता है एफ टू सी एल टू बी आर टू वाई टू में से, एफ टू अगर यहाँ पे हैलोजन आपने इस तरीके से कंपेयर करा है, देन यू नीड टू हैव टर्शियरी कार्बन, टर्शियरी हाइड्रोकार्बन, थ्री डिग्री कार्बन इज ग्रेटर देन टू डिग्री कार्बन देन वन डिग्री कार्बन। आई बात समझ में? तो इस रिएक्शन से आपको क्या क्या लेना है दिमाग में, इस रिएक्शन से आपको दिमाग में लेना है ये चीजें कि थ्री डिग्री टू डिग्री वन डिग्री ज्यादा होता है, थ्री डिग्री फिर टू डिग्री होता है फिर वन डिग्री होता है, करेक्ट। चलिए सो दिस इज द थिंग व्हाट यू नीड टू हैव। अगर एक एक करके आते जाएंगे कि भाई अगर सी एच फोर अगर डायरेक्टली लिखा है कि भाई सी एल टू एक्सेस में है तो मतलब सारे के सारे डायरेक्टली किसमें कन्वर्ट होने वाले हैं, सी सी एल फोर और एच सी एल अलग से बन जाएगा डायरेक्टली, यस। सो द मोनोक्लोरो डेरिवेटिव ऑफ अल्केन इज फॉर्म, मतलब एक एक आप हाइड्रोजन हटाओ और एक एक जगह आप क्या ले आओ क्लोरीन ले आओ, हाइड्रोजन हटाना है क्लोरीन ले आना है, कहीं लिखा है सी एल टू आपने एक्सेस में ही ले लिया तो सारे हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट कर देंगे किससे, सी एल से, करेक्ट। चलिए सो दिस इज द सेम रिएक्शन, देखिए यहाँ पे चेन इनिशिएशन स्टेप में चेन प्रोपोगेशन और चेन टर्मिनेशन सेम तरीके से होता है। सो मैकेनिज्म कैसे है, जैसे कि यहाँ पे सी एच फोर है प्लस सी एल टू है, ये बनाया सी एच सी एल प्लस एच सी एल, ठीक है। सो यहाँ पे स्टेप पे चेन इनिशिएशन, पहला स्टेप मतलब फ्री रेडिकल जनरेशन कैसे होगा, तो ये फ्री रेडिकल जनरेशन हो गया। अब सी एल डॉट आया एच और सी एच थ्री पे, आप लोगों को अभी तक पता है ये अच्छे से, एच डॉट तो फॉर्म हो नहीं सकता है, एच डॉट का अकेला रह नहीं सकता है, एच डॉट को तो कुछ ना कुछ किसी के साथ कंबाइन होना ही है, तो यहाँ से कौन अकेला हो गया, सी एच थ्री डॉट मिथाइल रेडिकल जनरेट हो गया। देन सी एच थ्री डॉट से बन के सी एच थ्री डॉट से फर्दर आपकी रिएक्शन कहाँ आ गई, सी एच थ्री डॉट से प्लस सी एल सी एल डॉट, ये दो है सी एल टू सी एल टू सी एल सी एल डॉट बन गए यहाँ पे, एंड देन इट विल फॉर्म सी एच थ्री सी एल प्लस सी एल डॉट, और जितने भी फ्री रेडिकल जनरेट हुए हैं वो आपस में कंबाइन होने के लिए पूरे छूट है उनको, वो भी कंबाइन होके अपने अपने प्रोडक्ट्स बना सकते हैं, बट द मेजर प्रोडक्ट ऑफ द रिएक्शन व्हाट यू आर गोइंग टू हैव इज व्हाट, सी एच थ्री सी एल। सो इस तरीके से आप कैरी ऑन होके कैरी ऑन करके आप रिएक्शंस फॉर्म कर सकते हैं, रिएक्शंस बना सकते हैं, ठीक है। सो सेम थिंग अगर आप ये रिएक्शन फ्लोरीन के साथ करोगे तो फ्लोरीन के साथ अगर ये तो क्लोरीनेशन हुआ, मतलब इस रिएक्शन में आपको बोला जाएगा, इस रिएक्शन का नाम भी होगा आप पढ़ेंगे भी, दिस रिएक्शन इज ऑल्सो नोन एज क्लोरीनेशन रिएक्शन, ठीक है। क्लोरीनेशन मतलब आपने क्लोरीन को ऐड कराया है किसी भी अल्केन के ऊपर, करेक्ट। तो क्लोरीनेशन होगा तो क्लोरीनेशन के और क्या क्या भाई है, फ्लोरीनेशन है, ब्रोमिनेशन है, आयोडीनेशन है, सब चीजें हो सकती है, करेक्ट। तो फ्लोरीनेशन भी हो सकता है, ब्रोमिनेशन भी हो सकता है, आयोडीनेशन भी हो सकता है, बट स्टिल अगेन कमिंग ऑन द सेम थिंग, फ्लोरीनेशन तो हाईली एक्सोथर्मिक होता है, फ्लोरीनेशन रिएक्शंस आर हाईली एक्सोथर्मिक इन नेचर, ठीक है। तो आप वो रिएक्शन ज्यादा देखेंगे नहीं, अगर उसको आपको कंट्रोल करना है तो इनर्ट गैस N2 यूज करके वो रिएक्शन कराई जाती है, देन इट विल बी कंट्रोल। सो द फ्लोरीनेशन, फ्लोरीनेशन जो रिएक्शन होती है अगर F2 के साथ रिएक्शन करोगे, फ्लोरीनेशन इज हाईली एक्सोथर्मिक, हाईली क्या होती है, एक्सोथर्मिक होती है, करेक्ट।
बहुत ज्यादा एनर्जी रिलीज होती है. देन सेकेंड थिंग इज दिस कि फ्लोरिनेशन हाईली एक्सोथर्मिक के अलावा इट इज कंट्रोल्ड बाय यूजिंग इट कैन बी कंट्रोल्ड बाय यूजिंग कैसे कंट्रोल कर सकते हैं आप करा सकते हैं बाय यूजिंग N2 को यूज करें एंड दिस रिएक्शन देन कम आउट टू बी सम कंट्रोल्ड. ओके चलिए सो दिस इज समथिंग अबाउट ब्रोमिनेशन एंड आयोडिनेशन. ब्रोमिनेशन के साथ लेस विगरस होती है सेम वे में रिएक्ट करते हैं जैसे Cl2 के साथ करा. बट HI के साथ क्या होता है HI के साथ ये रिएक्शंस जनरली रिवर्सिबल हो जाती है. HI के साथ क्या हो जाती है बच्चों दीज रिएक्शंस आर जनरली रिवर्सिबल हो जाती है तो आपको यूज करना पड़ता है कोई ना कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट दैट विल मेक कंटिन्यूसली जनरेट योर HI एंड रिएक्शंस विल मूव टुवर्ड्स अ फॉरवर्ड डायरेक्शन बिकॉज इट यूज हाई एक्टिवेशन एनर्जी दिस इज द रीजन. ठीक है सो फॉर आयोडीन रिएक्शंस आर रिवर्सिबल. ब्रोमीन क्लोरीन का केस लगभग सेम है एंड फिफ्थ फ्लोरीन यू हैव द रिएक्शंस इन द कैटेगरी ऑफ हाईली एक्सोथर्मिक. चलिए सो ये सब मुझे बताना था. सिमिलरली जो एंटी मार्कोनिक ऑप्शन में आपको अपोजिट प्रोडक्ट बनाना है फ्री रेडिकल जनरेशन होता है नो रीअरेंजमेंट इज पॉसिबल होमोलाइटिक क्लिवेज करके चेन इनिशिएशन चेन प्रोपोगेशन और चेन टर्मिनेशन स्टेप्स होती हैं. ये सब चीजें आपको बच्चों ध्यान रखनी है. क्लियर चलिए नाउ वी आर मूविंग ऑन टू द बेस्ट सेशन दैट इज क्वेश्चंस. नाउ वी आर गोइंग टू हैव स्टार्ट पुट अ स्माइल ऑन योर फेस एंड लेट्स क्रैक इट. ओके डू ऑल द क्वेश्चंस. आप कमेंट करते रहिएगा आई विल रिस्पॉन्ड टू यू ऑल अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट. नाउ लेट अस मूव ऑन टू द क्वेश्चन सेशन. चलिए दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन. बेसिक कौन से स्टार्ट होते हैं बताइए. बताइए फर्स्ट का आंसर फटाफट से कमेंट करिए सभी. सब लोग सोचिए कंफ्यूज नहीं होइए. अरे आपके पास क्या है देखिए प्रोपीन है C C डबल बॉन्ड C HBr सेम रिएक्शन परोक्साइड H2O2 देन दिस विल बी द प्रोडक्ट CCCBr. कौन इसको 3-bromopropane बोल सकता है. हाउ कैन यू नेम इट 3-bromopropane कहां से सही इसका IUPAC नेम है भाई 1 2 3 तो ऐसे लिखेंगे ना आप. यस और नो 3-bromopropane is a wrong name. 3-bromopropane तो गलत नाम है. थर्ड वन इज द करेक्ट आंसर. करेक्ट हार्दिक अमिता. देखिए ये तो बेसिक सा क्वेश्चन है. IUPAC में घूम गए आप लोग. ऐसा नहीं 3-bromopropane एक बार खुद बना के देखिए क्या बनेगा 3-bromopropane से. 1-bromopropane इज पॉसिबल 2-bromopropane इज पॉसिबल 3-bromo कैसे बन जाएगा. थर्डी तो होगा. आई बात समझ में. चलिए आगे बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ.
नेक्स्ट का आंसर बताइए, आइसोब्यूटीन अगर एचबीआर परोक्साइड के साथ रिएक्ट करेगा तो प्रोडक्ट में क्या बनने वाला है, व्हाट इज द प्रोडक्ट? करेक्ट, द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज आइसोब्यूटाइल ब्रोमाइड ओनली। भाई आइसोब्यूटीन, आइसोब्यूटीन क्या होता है, ये रहा आइसोब्यूटीन, दिस इज व्हाट योर आइसोब्यूटीन। आइसोब्यूटीन क्या बना रहा है आपका, एचबीआर के साथ परोक्साइड के साथ रिएक्ट कर रहा है, एचबीआर विद H2O2। करेक्ट एवरीवन, आइसोब्यूटीन विद HBr। अब HBr है तो आपको लेस की सब्सटीट्यूटेड, जहां पे हाइड्रोजन होंगे वहां पे आपका H जाएगा, तो और दूसरी जगह मतलब एंटी मार्कोनिक ऑफ फॉलो करना है, एंटी मार्कोनिक ऑफ आपका एडिशन है, सो यहां पे ब्रोमीन आ जाएगा, दैट इज नोन एज योर आइसोब्यूटाइल ब्रोमाइड। करेक्ट, सो वन विल बी द करेक्ट आंसर। चलिए सोचिए इसका, अल्केन रिएक्ट विद विच ऑफ द फॉलोइंग हैलोजन्स इन डार्क, किसके साथ डार्क में रिएक्ट कर सकता है अल्केन इजीली, किसके साथ डार्क में भी रिएक्शन हो जाएगी। अल्केन की रिएक्शन अभी जस्ट पढ़ी अपन ने, और ये भी हेलोजिनेशन मतलब F2 का हेलोजिनेशन, एक हेलोजन आ गया, दो आ गए, तीन आ गए, चार आ गए, सो सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन होगा, अभी जस्ट अपन ने ऑर्डर पढ़ा था, सबसे ज्यादा रिएक्टिव आपका हेलोजन्स के केस में भी कौन होता है, फ्लोरीन, देन क्लोरीन, देन ब्रोमीन एंड देन आयोडीन, दिस इज द ऑर्डर। करेक्ट, यस, सो द आंसर विल बी व्हाट, फ्लोरीन। F2 ही तो होने वाला है, नेक्स्ट बताइए, नेक्स्ट चेन प्रोपोगेशन स्टेप किसके लिए जल्दी होगी, किसके लिए चेन प्रोपोगेशन स्टेप जल्दी होगी, जहां फ्लोरीन फ्री रेडिकल बने या आयोडीन फ्री रेडिकल बने या क्लोरीन बने या ब्रोमीन बने। फ्लोरीन के लिए ही फास्ट होनी चाहिए बच्चों, फॉर फ्लोरीन फ्री रेडिकल ओनली इट विल बी फास्ट। करेक्ट, बताइए, ओनली टू मोनोक्लोरो डेरिवेटिव्स, आइसोमेरिक मोनोक्लोरो डेरिवेटिव्स आर पॉसिबल, आपको स्टीरियो आइसोमर हटा के बताने हैं कौन कौन से पॉसिबल हो सकते हैं, बस दो ही बनाता हो इनमें से कौन सा रिएजेंट है, रिएक्टेंट ऐसा कि जो जिसका अगर मोनोक्लोरो करा जाए तो दो ही प्रोडक्ट बने,
एंड ब्यूटेन ही है ऐसा. करेक्ट अमिता, दीपिका करेक्ट, अमान करेक्ट, अर्पित. भाई ब्यूटेन, ब्यूटेन क्या है, ये रहा. या तो पहले पे आ जाए या फर्स्ट वाले पे आ जाए सीएल, या सेकंड वाले पे आ जाए, तो दो ही तो बने. भाई पहला वाला ए ऑप्शन है और दूसरा वाला बी ऑप्शन है, तो दो ही तो पॉसिबल है स्ट्रक्चर. और 3-4 पे आएगा तो वापस वो 1-2 रिपीट कर देंगे. करेक्ट. चलिए नेक्स्ट पे बढ़ते हैं. एक मैं ऐसे ही रिएक्शन ले आया हूं आपका आउट ऑफ द दिस, ये अपन पढ़ने वाले हैं, बट ऐसे ही आज मैं ले आया हूं कि कहां पे इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन सबसे जल्दी होगा, जो सबसे ज्यादा रिएक्टिव कौन है इनमें से. किस केस में इलेक्ट्रोफिलिक जो एडिशन होने वाला है वो सबसे ज्यादा जल्दी होने वाला है, मतलब आपका कौन अटैक करने वाला है बच्चों. आपको ये देखना है कि भाई इलेक्ट्रोफाइल इन पे सबसे जल्दी अटैक कहाँ करेगा. तो इलेक्ट्रोफाइल को क्या चाहिए, इलेक्ट्रोफाइल को चाहिए इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज जहाँ पे अवेलेबल हो, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज जहाँ पे अवेलेबल हो वहीं पे इलेक्ट्रॉन फाइल जल्दी आके अटैच हो सकता है. भाई अगर इलेक्ट्रोफाइल भी कहाँ देखेगा, इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज की अवेलेबिलिटी. अब NO2 तो सबसे ज्यादा EWG है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है. OH ही तो है, ये भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग हो गया है, ये भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग हुआ. बचा 2 और 4, 2 और 4 में से कौन ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है, 2. करेक्ट करेक्ट. OH वाला ही ज्यादा इलेक्ट्रोफिलिक था, सो दैट्स व्हाई, मतलब इट इज मोर अवेलेबल फॉर इलेक्ट्रोफिलिक अटैक फिनॉल. करेक्ट. अभी तो बट अपन ने क्या पूछा है क्वेश्चन में, इलेक्ट्रोफिलिक अटैक के बारे में. चलिए नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट वाला बताइए. इन द फॉलोइंग नेशन द मेजर प्रोडक्ट इज, अब सनलाइट की प्रेजेंस में आप Br2 का एडिशन करा रहे हैं, मतलब Br2 सनलाइट. आपको ये समझ आना चाहिए कि ये सारी की सारी चीजें फॉलो करने वाली है आपकी फ्री रेडिकल मैकेनिज्म. कौन सी फॉलो करने वाली है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म. सोचिए अब एक बार कि यहाँ पे किस में जल्दी हो जाएगा फ्री रेडिकल मैकेनिज्म. तो सी केस में है ना, थर्ड वाला ही सबसे ज्यादा बन रहा है स्टेबल, थर्ड वाला. क्यों, बिकॉज आप देखो हाइड्रोजन तो कहीं से भी निकल सकता है, एक हाइड्रोजन लगाना है, निकालना है और Br को वहां पे प्लेस करना है. करेक्ट. सो हाइड्रोजन और Br को जैसे ही वहां पे आपको प्लेस करना है तो ये CH3 तो यहाँ है. अब आपको देखना है कहाँ स्टेबल फ्री रेडिकल बनेगा, तो इस पोजीशन पे अगर आप फ्री रेडिकल बनाओगे तो इट विल मेक यू व्हाट, 3 डिग्री कार्बन फ्री रेडिकल, 3 डिग्री कार्बन फ्री रेडिकल यहाँ पे वो बनाएगा. सो दिस विल बी गिविंग टू यू व्हाट, दिस विल बी गिविंग टू यू CH3, और यहाँ पे बनाया आपका व्हाट, वो क्या आ गया यहाँ पे, Br आ चुका है.
सही है, आती है बात समझ में। चलिए नेक्स्ट पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट द बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी। अब ये सोचिए द बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी ऑफ द कहां, किस बॉन्ड तोड़ने में आपको सबसे ज्यादा एनर्जी लगने वाली है, कौन सा बॉन्ड तोड़ने में आपको सबसे ज्यादा एनर्जी लगने वाली है, ये आपको सोचना है, उसका ऑर्डर बताना है। कौन सा बॉन्ड तोड़ने में, सी एच बॉन्ड, वो भी कौन सा सी एच बॉन्ड, यहाँ सब जगह मैंने रिप्रेजेंट कर रखा है कि कौन कौन सा सी एच बॉन्ड है। भाई इसमें से तो कोई सा भी ले लो, इसमें ये वाला सी एच बॉन्ड पूछा गया है, इसमें ये वाला सी एच बॉन्ड, इसमें ये वाला सी एच बॉन्ड, कौन सा सी एच बॉन्ड ब्रेक करेंगे जिससे आपको सबसे ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी, बॉन्ड एसोसिएशन एनर्जी। हाँ देवांश आ सकते हैं, रियली आते हैं, बहुत कम प्रोबेबिलिटी है यूपीएससी से, बट यू शुड नो, ध्यान से सोचिए फिर करेक्ट आंसर बताइए। सोचिए, मैं आपको करेक्ट आंसर बता देता हूं, इसका करेक्ट आंसर है थर्ड। अब बताइए मुझे रीजन क्यों होगा ये, व्हाई दिस विल बी द आंसर। फोर करेक्ट है, फोर में सबसे ज्यादा एनर्जी लगने वाली, भाई वहां से बॉन्ड देर से टूटेगा जहां पे ज्यादा स्टेबल है। तो सिक्स तो आपका क्या है, बेंजीन है, तो बेंजीन तो एक्स्ट्रा स्टेबल कंपाउंड है, बेंजीन क्या है, एक्स्ट्रा स्टेबल कंपाउंड, हर जगह हाइड्रोजन प्रेजेंट है इसके चारों दिशाओं में, ठीक है, हर जगह हाइड्रोजन यहाँ पे प्रेजेंट है, तो ये तो क्या है, बेंजीन एक्स्ट्रा स्टेबल कंपाउंड है, एक्स्ट्रा स्टेबल कंपाउंड है, एक्स्ट्रा स्टेबल कंपाउंड है, तो इसलिए यहाँ पर क्या होगा, ये तो ज्यादा स्टेबल, तो ये आसानी से टूटने वाला है नहीं, इन तीनों में से एरोमेटिक कैरेक्टर इसी में है, इन चारों ऑप्शंस में से, तो इसमें तो सबसे ज्यादा एनर्जी लगने वाली है, तो ये तो फोर्थ वाला आगे आ गया सबसे, तो फोर्थ में सी एच बॉन्ड का सबसे ज्यादा एनर्जी लगेगा, तो फोर्थ वाला सबसे आगे है। अब आप बताइए सेकेंड थर्ड वन में कैसे कंपेयर करा जाएगा, फर्स्ट सेकेंड थर्ड में कैसे कंपेयर करेंगे, अलाइल कार्बोकेटाइन नहीं अर्पित, अलाइल फ्री रेडिकल बनेगा वहां, हाँ अलाइल फ्री रेडिकल। भाई ये जो ब्रेक होगा तो ये बना सी एच टू डबल बॉन्ड सी एच, सबका बना दो आप, सी एच टू डॉट बनेगा, इसको बनाओगे तो सी एच थ्री डॉट बनने वाला है, और इसको बनाओगे तो क्या बनेगा, सी एच थ्री सी एच टू डॉट। आपने अगर जैसे ही हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक करा सब में से, तो सब में से डॉट फ्री रेडिकल बनाना है, फ्री रेडिकल है ना, फ्री रेडिकल बना दो बॉन्ड या कार्बोकेटाइन, दोनों से आंसर आ जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, फ्री रेडिकल बना दो या कार्बोकेटाइन, दोनों से आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये डॉट बना है, ठीक है, तो ये डॉट जो बना है यहाँ पर, तो ये तो आपका कॉन्जुगेशन में है, ये तो स्टेबल होगा, तो इसमें तो सबसे कम एनर्जी लगने वाली, तो थर्ड तो सबसे कम देने वाला है, क्योंकि H तो ये निकालना चाहता है, जैसे ही H निकालना ये तो कॉन्जुगेशन हो जाएगा, रेजोनेंस का फिनोमिना हो सकता है, कॉन्जुगेशन हो सकता है, तो इट विल इम्पार्ट स्टेबिलिटी। बट फर्स्ट और सेकंड केस में आपका, फर्स्ट में तो बन रहा है कौन सा, वन डिग्री फ्री रेडिकल, सेकंड केस में बन रहा है आपका सॉरी मिथाइल फ्री रेडिकल इन फर्स्ट केस, और सेकेंड केस में बन रहा है आपका वन डिग्री फ्री रेडिकल। सो मिथाइल एंड वन डिग्री फ्री रेडिकल में कौन सा होगा, कौन सा ज्यादा स्टेबल है, सेकंड वाला। सो सबसे पहले सबसे ज्यादा स्टेबल था बेंजीन, तो यहाँ पे बेंजीन, क्यों, बेंजीन सबसे ज्यादा स्टेबल है, तो वो इजीली ब्रेक बॉन्ड नहीं करना चाहेगा, तो वो आया। उसके बाद है आपका कौन सा ज्यादा स्टेबल, उसके बाद है आपका स्टेबल, जस्ट अ मिनट, उसके बाद है बच्चों आपका स्टेबल कौन सा वाला, भाई फोर्थ वाले में फन डिग्री है, देन सेकेंड वाला आएगा, एंड देन थर्ड वाला आ जाएगा, करेक्ट,
भाई फोर्थ के बाद वन नहीं करना चाहेगा, फिर सेकंड नहीं करने जाएगा, थर्ड तो करने जाएगा, वो तो स्टेबल है। क्लियर? चलिए मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन। अब यहां से बता दीजिए आर फ्री रेडिकल रिएक्शन, कौन कौन सी यहां पे फ्री रेडिकल रिएक्शंस होती हैं। यहां से कौन कौन सी फ्री रेडिकल रिएक्शंस होती हैं? आप लोग डेली यहां सीखते हैं, क्वेश्चन से ही सीखते हैं अपन कॉन्सेप्ट्स, सो ये बहुत अच्छा रहता है। आपको ये समझ आ गया तो आप आगे से कभी ना तो भूलेंगे ना मिस्टेक करेंगे इन कॉन्सेप्ट्स की। बताइए फ्री रेडिकल कौन सा मैकेनिज्म होगा, किस किस में होगा? अरे ये तो करेक्ट है ना, एचबीआर परोक्साइड मतलब एंटी मार्कोनिक ऑफ एडिशन फर्स्ट रिएक्शन, एंटी मार्कोनिक ऑफ एडिशन, एंटी मार्कोनिक ऑफ एडिशन मतलब कि वो क्या होगा, फ्री रेडिकल, तो ये वाला हो गया। अब मैंने बोला था कि एचबीआर ही शो करेगा, एचबीआर के अलावा कोई भी शो नहीं कर सकता, एचबीआर ही शो करेगा, एचबीआर के अलावा कोई भी शो नहीं कर पाएगा। तो अगर HCl भी परोक्साइड के साथ है तो ये कौन सा वाला मैकेनिज्म फॉलो करने वाला है, मार्कोनिक ऑफ एडिशन, तभी तो मार्कोनिक ऑफ एडिशन मेजर प्रोडक्ट है। ये देखो ना यहां पे कौन सा मेजर प्रोडक्ट दे रखा है, मार्कोनिक ऑफ एडिशन, यहां पे कौन सा मेजर प्रोडक्ट है, एंटी मार्कोनिक ऑफ एडिशन वाला। करेक्ट, यहां है मार्कोनिक ऑफ एडिशन, यहां पे कौन सा है, एंटी मार्कोनिक ऑफ। नेक्स्ट वाले में, नेक्स्ट वाले में आपको साफ दिख रहा है कि अगर वो मार्कोनिक ऑफ होता तो वो यहां पे आता हाई टेम्परेचर पे, ये ध्यान रखिएगा हाई टेम्परेचर पे इट आल्सो फॉलोस फ्री रेडिकल मैकेनिज्म। हाई टेम्परेचर पे सीएल टू के साथ अगर आप रिएक्शन कराओगे हाई टेम्परेचर लेके, सो इट विल आल्सो गोइंग टू फॉलो व्हाट, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म बच्चों। और ये तो सी एस सी सी एस टू जहां पे सनलाइट आ गई और हेलोजन आ गया, सनलाइट हेलोजन मीन्स फ्री रेडिकल, सो ऑप्शन आर वॉट, ए सी एंड डी। करेक्ट, सो दिस इज हाउ यू नीड टू गो ऑन एंड कैरी ऑन। चलिए आई होप यू ऑल लाइक द वीडियो, यू कैन ज्वाइन मी ऑन माई टेलीग्राम चैनल दैट इज शोइंग टू यू ऑल हियर, वेयर यू कैन पोस्ट मी डाउट्स, आई एम ऑलवेज अवेलेबल फॉर ऑल ऑफ यू, एंड ऑलवेज हैव अ स्माइल ऑन योर फेस, लेट्स क्रैक इट, गोल इन योर माइंड दैट इज नीट 2020। यू कैन फॉलो मी ऑन दिस प्लेटफॉर्म, आई होप यू ऑल एंजॉयड द सेशंस वेरी वेल, आपको मजा आया होगा इन क्वेश्चंस को करने में और समझने में। तो ऐसे में डेली आपकी ऑर्गेनिक का इस क्लास में हो रही है, एक क्लास में आपका फिजिकल में सॉल्व करा रहा हूं, ताकि आपको क्वेश्चन करने की बहुत ज्यादा प्रैक्टिस हो जाए, क्वेश्चंस करने की सबसे ज्यादा प्रैक्टिस मैं यहां पे कराता हूं, अच्छे अच्छे नए क्वेश्चन, और आप रोज यहां से कुछ ना कुछ बहुत अच्छा सीख के जाते हैं। करेक्ट, चलिए सो थैंक यू ऑल, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें विद योर फ्रेंड्स एंड एवरीवन, सो दैट दिस विल गेट, बिकॉज लाइक शेयर सब्सक्राइब दिस इज द फ्यूल फॉर अस, इसके लिए हम मतलब यहाँ पे इट इज अ फ्यूल फॉर अस, हम आपसे कुछ नहीं चाहिए, डू एज मच एज पॉसिबल, ताकि हम और ज्यादा और अच्छा मेहनत करें, हम तो कर ही रहे हैं, आप लोग भी बहुत अच्छा इंटरेक्टिंग सेशन बनाते हैं, तो हम डेली के डेली आप लोगों के लिए और अच्छी चीजें लाएं, और अच्छे वीडियोज लाएं, और अच्छे क्वेश्चन लाते रहें। So just have your doubts cleared and everything with me, you can post anything. Okay everyone, thank you all, thank you, thank you, stay happy, stay blessed, stay connected all of you guys, bye bye everyone.